रिलैक्स, गहरी सांस लो, मुंह से बाहर निकालो, बस। लूज, हाँ नहीं नहीं, हाथ ये रखो, बॉडी लूज रखो बिल्कुल। ओह अस्सलाम वालेकुम। मैं शाउट आउट देना चाहूँगा डॉक्टर उमर को। पेन रिलीफ क्लिनिक में होते हैं और मेरी बैक में फॉर द लास्ट 7 डेज़ एक अजीब सा स्प्रेन था। मैं यूजुअली क्रिकेट वगैरह खेलता हूँ सैटरडेज़ को, तो ऐसा कभी हुआ नहीं। लॉकडाउन के बाद आफ्टर क्वाइट अ बिट ऑफ टाइम हमने क्रिकेट खेली, तो लोअर बैक में जो है वो आई डोंट नो एक चुभन सी फीलिंग थी। तो मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मुझे रेफ़र किया था। काफ़ी लोग पहले भी आ चुके हैं, तो दे स्पोक वेरी वेल ऑफ मिस्टर डॉक्टर उमर। तो मैं इनके पास आज आया हूँ, तो इन्होंने मेरे साथ जो है वो बॉडी के साथ बहुत खेल तमाशे किए हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आफ्टर 30 मिनट्स ऑफ सेशन आई एम फीलिंग रियली वेल। और मैं सबको जो है वो ये कहूँगा कि ज़रूर एक दफ़ा डॉक्टर उमर से रेफ़र करें, क्योंकि इट मेक्स यू यू नो फील अमेजिंग। और मेरिकल्स होते हैं भाई। मैं तो अब मेरिकल्स पिकअप जो है वो हो गया हूँ कायल कि वाकई मेरिकल्स होते हैं। आई फील रियली गुड और मतलब बड़ा रिलीफ है। बहुत पेन था, झुकता था तो तकलीफ होती थी फॉर नो रीज़न। अब कल मेरा मैच है, खुल के मैं मैच खेलूँगा, बॉलिंग भी करूँगा, बैटिंग भी करूँगा। लेकिन अगर किसी को भी बैक प्रॉब्लम्स है, मैं कहता हूँ 90% लोग जो हैं उनके स्पैज़म होते हैं बैक में, तो आई वुड सजेस्ट एवरीवन टू लाइक लुक इनटू इट और इनसे रब्ता करें और यू विल बी अमेज्ड। थैंक यू वेरी मच।